नमस्कार दोस्तों, टेक्निकल पंडित चैनल में आपका स्वागत है। आज हम जानेंगे टेम्परेचर कंट्रोलर के बारे में। दोस्तों, ये टेम्परेचर कंट्रोलर सब जीरो कंपनी का है। इसका मॉडल नंबर है दोस्तों, देखिए SZ7521। दोस्तों, आज हम इसकी वायरिंग और पैरामीटर सेटिंग के बारे में जानेंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। और आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कीजिए। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं हम इसकी वायरिंग की। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, ये 1 नंबर और 3 नंबर। दोस्तों, ये इसकी सप्लाई है। ये 230 वोल्ट सप्लाई है दोस्तों, जो इसमें आती है, जिससे इसका डिस्प्ले ऑन होती है और ये अपना काम करता है। दोस्तों, ये 5 और 6 नंबर इसके सेंसर के हैं। इस पर लिखा है प्रोब। दोस्तों, ये इसका टेम्परेचर सेंसर है। ये देखिए दोस्तों, मैंने लगा दिया है। ये इसके साथ में ही आता है टेम्परेचर कंट्रोलर के। देखिए दोस्तों, ये है। और दोस्तों, ये आगे 7, 8, 9। दोस्तों, ये डिफरेंस टाइम है इसका, जो ये काम करता है। मैं भी इसके बारे में आपको आगे बताऊंगा। दोस्तों, ये कॉमन पॉइंट है इसका 8 नंबर, 9 नंबर एनसी पॉइंट है और 7 नंबर एनओ पॉइंट है। दोस्तों, इसका ये डिफ्रोस्ट का है। आगे चलते हैं दोस्तों, 10, 11, 12 ये कंप्रेसर के पॉइंट है दोस्तों। 12 नंबर कॉमन है, 11 नंबर एनसी है और 10 नंबर एनओ पॉइंट है दोस्तों, ये एयर ड्रायर कंप्रेसर में यूज होता है। मोस्टली ज़्यादातर एयर ड्रायर और कंप्रेसरों में ही इसका यूज होता है। वैसे ज़्यादातर देखा जाए तो एयर ड्रायर में ही ये यूज होता है। अब आती है दोस्तों इसके आगे की बात, डिस्प्ले की। देखिए दोस्तों, ये इसका डिस्प्ले है, जहाँ पे अपना 2 डिजिट पे वैल्यू शो करता है। ये सेट पॉइंट है दोस्तों, सेट का बटन है। ये अप डाउन की हैं और ये एक डिफ्रोस्ट चेक करने के लिए की दी गई है दोस्तों। इसको हम दबा के प्रेस कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसकी से ही हम इनसे ही हम अपनी इसकी पैरामीटर सेटिंग करेंगे। चलिए दोस्तों, इसको ऑन करते हैं। देखिए दोस्तों, ये हमारा ऑन हो चुका है। तो दोस्तों, अब हम इसके पैरामीटर सेट करते हैं। देखिए कि दोस्तों, ये एलईडी ब्लिंक कर रही है, अभी ये करती रहेगी। अभी हम देखते हैं दोस्तों इसका सेट टेम्परेचर कितना है। दोस्तों, उसको देखने के लिए हमको ये जो सेट की है, ये ग्रीन कलर की, इसको दबा के रखना होगा। दोस्तों, इसमें भी 0 सेट है। दोस्तों, जब तक कि इसकी हम प्रोग्रामिंग नहीं करेंगे, एलईडी ऐसे ही ब्लिंक करता रहेगा। ये देखिए, कोई बात नहीं दोस्तों, हम आगे बढ़ते हैं। पहले अगर दोस्तों सबसे पहले हमें इसका पैरामीटर सेट करने के लिए, ये देखिए दोस्तों, इस पर लिखा है PRG। ये प्रोग्रामिंग की है। इसको हम लॉन्ग प्रेस करेंगे, इसको दबा के रखेंगे। ये देखिए, जब तक P2 ब्लिंक ऐसे नहीं आ जाएगा। ये दोस्तों P2, ये पहला पैरामीटर है दोस्तों इसका P2। और इसको हम देखते हैं। अब हम इसको सेट पे को दबाएंगे। दोस्तों, ये 99। दोस्तों, PT का मतलब है, सॉरी P2 का मतलब है हमारा मैक्सिमम टेम्परेचर कितना है, हमें मैक्सिमम टेम्परेचर कितना रखना है। दोस्तों, अभी 99 है, मैं इसको कम करके अपना 50 कर देता हूँ। आप अपने हिसाब से रख सकते हैं दोस्तों। जैसा कि देखिए, मैंने इसको 50 कर दिया है, 50 कर दिया है। तो मैं इसको 50 करके सेट का बटन दबा दूँ। ये देखिए दोस्तों, ये P2 50 सेट हो चुका है। ये देखिए दोस्तों, 50 सेट हमारा हो चुका है। अब दोस्तों, अगर ये 50 से ऊपर जाएगा तो यहाँ पे हमें लिखा आएगा HT, हाई टेम्परेचर। दोस्तों, नॉर्मली भी देखते होंगे आप, अलार्म आता होगा HT वो यही होता है P2। अब बात आती है P3 की। तो दोस्तों, P3 -44 है। दोस्तों, ये मिनिमम टेम्परेचर होता है। कम से कम हम कितना टेम्परेचर रखें, मैं इसको बढ़ा के कर देता हूँ दोस्तों -5, क्योंकि मुझे माइनस में भी 5 तक जाए कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों। मेरा हो गया -5। दोस्तों, ये जैसे ही -5 से नीचे जाएगा तो ये LT का अलार्म देगा, यानी कि लो टेम्परेचर का। वो P3 से हम सेट करते हैं। दोस्तों, बारी आती है P4।
दोस्तों जो P4 है ये 2 डला हुआ है इसमें, ये इसकी फैक्ट्री सेटिंग है। दोस्तों P4 है हमारा डिफरेंट वैल्यू, जो हम इसमें सेट पॉइंट डालेंगे तो उसको उसमें हमारा कितना कम पे ऑन होगा। अगर हमने इसमें 30 डाला है तो जैसे ही हम 28 पे आएगा वो ऑन कर देगा दोस्तों इसको। तो हम इसमें 2 ही रहने देंगे इसको। दोस्तों बारी आती है P4 की, P5 की। दोस्तों P5 में 0 है इसमें, जो फैक्ट्री सेटिंग है। दोस्तों ये इसका कैलिब्रेशन है, जो हमारा टेम्परेचर सेंसर है। कभी कभी क्या होता है, बाहर का टेम्परेचर 30 डिग्री होता है दोस्तों, तो ये अगर 30 डिग्री टेम्परेचर बाहर का है और अब ये हमको 28 दिखा रहा है, तो दोस्तों हम यहाँ इसमें 2 कर देंगे। अगर हमें लग रहा है कि हमारा टेम्परेचर जो बाहर जो अपना आउटसाइड टेम्परेचर है वो इसमें सही शो हो रहा है, जो हमारा अंदर का टेम्परेचर वो सही है, तो हम इसको 0 रहने देंगे। ये इसका कैलिब्रेशन होता है एक टाइप का, एक्चुअल टेम्परेचर बताने के लिए। 0 रहने देंगे दोस्तों। बढ़े थे P6 की। दोस्तों P6 हमारा, इसमें 3 सेट है दोस्तों। ये डिले रिस्टार्ट टाइम है। जैसे ही हमारा टेम्परेचर डाउन होगा, जो हमने डिफरेंट वैल्यू डाली है, जैसे ही वहाँ तक पहुँचेगा, उसके बाद कितने सेकंड में कंप्रेसर को ऑन करेगा। दोस्तों इसमें 3 सेकंड है, हम इसको 0 कर देंगे। जैसे ही हमारा टेम्परेचर कम होगा ये उसको एक साथ ऑन कर देगा। अब बारी आती है P7। दोस्तों जो P7 है हमारा, ये डिफ्रोस्ट टाइम है। जैसे मैंने यहाँ दिखाया आपको, ये देखिए यहाँ लिखा है डिफ्रोस्ट। दोस्तों हम ये डिफ्रोस्ट हमारा ये है मिनट में, कितनी देर के लिए ऑन रहेगा। तो इसमें 0 है, तो हम इसको 0 ही रहने देते हैं, क्योंकि इसके और आगे एक मेन पैरामीटर है इसका, वो मैं आपको बताने वाला हूँ। इसको हम 0 ही रहने देते हैं, क्योंकि ये मिनट में है दोस्तों P7। अभी हम बार आगे चलते हैं P8। दोस्तों ये इसका पैरामीटर है कि कितनी देर बाद वो ऑन करेगा। यानी कि जैसे दोस्तों मैंने इसमें एक है, मैंने इसको 1 सेट कर दिया, तो दोस्तों ये 1 घंटे बाद जो मैंने वहाँ 0 है वो ये बस एक बार ब्लिंक करेगा और बंद कर देगा, ऑन करेगा और ऑफ़ कर देगा उसको। अगर मैं यहाँ P7 में 1 करता हूँ तो दोस्तों ये P8 में मेरा 1 है, इसमें भी, तो ये 1 घंटे बाद 1 मिनट के लिए यहाँ पे ऑन करेगा एनो को, बस। बारी आती है दोस्तों आगे P9। दोस्तों ये पैरामीटर बहुत ज़रूरी है, ये समझना, ये आगे के लिए भी और पीछे के लिए भी। दोस्तों जैसे आपको मैंने P7 दिखाया है और P8 ये उसके लिए है। अगर हमारा P8 जो है दोस्तों, P7 P8 में अगर हमको इसको रखना है तो हम इसको रखेंगे दोस्तों 0। जैसे हमें घंटे में यूज़ करना है, अगर 1 घंटे बाद हमारा 1 मिनट के लिए चले तो हम इसको 0 रखेंगे। और अगर हमको इसको सेकंड में रखना है कि मतलब 15 मिनट बाद 4 सेकंड के लिए ऑन हो, तो हम इसको 1 करेंगे। मैं भी आपको बताने वाला हूँ, आगे भी इसका एक पैरामीटर है। तो दोस्तों बारी आती है A1 की। ये देखिए दोस्तों A1 जो है, A1 भी डिफ्रोस्ट के लिए ही है। इसमें 10 है, लेकिन दोस्तों जैसे मैंने आपको P7 में दिखाया तो वो मिनट में था, ये 10 सेकंड में है। यानी कि वो 1 मिनट तक ऑन रहेगा और यहाँ 10 सेकंड तक ऑन रहेगा। दोस्तों अब आता है A2। तो दोस्तों ये जो A2 है ये 4 है, यानी कि ये ने 5 कर दिया। अब मैं आपको बताता हूँ दोस्तों, देखिए A1 में था हमारा 4, A1 में है हमारा 10 और A2 में है हमारा 5। तो दोस्तों ये 5 मिनट बाद 10 सेकंड के लिए ऑन होगा यहाँ पे। लेकिन अगर हमें सेकंड में चलाना है तो दोस्तों जो हमारा P9 पैरामीटर है ना, तो ये मैंने 1 किया है। देखिए ये 1 आने के बाद में A1 A2 पे काम करेगा, और अगर मैं इसको 0 कर देता हूँ तो ये अब P7 और P8 के पैरामीटर पे काम करेगा। दोस्तों ये है P9 जो हमारा P7 और A1 और A2 पे काम करता है। दोस्तों 0 का मतलब है P7 और P8 के पैरामीटर से को मान के काम करेगा, और 1 का मतलब है ये A1 और A2 के पैरामीटर से काम करेगा। ठीक है दोस्तों, अब आगे चलते हैं। यह है दोस्तों LP। दोस्तों यहाँ पे 0 है, अगर मैं इसको 1 कर दूंगा तो ये हमारा जो डिस्प्ले जो कीपैड है ना, जो ये प्रोग्रामिंग है, ये हमारी अब लॉक हो जाएगी।
अब हम प्रोग्राम में जब तक इसको अनलॉक नहीं करेंगे तो हम ये देखिए दोस्तों की भी जल गई लॉक की। तो अभी दोस्तों आगे चलते हैं। ये देखिए E1 आ गया, E2 आ गया दोस्तों। पहले E1 देखते हैं दोस्तों। E1 में देखिए दोस्तों एक है, एक वैल्यू इसकी जो फैक्ट्री सेटिंग है वो E1 में एक है दोस्तों। E1 जो पैरामीटर है हमारा ये देखिए दोस्तों E1 हमारा, सॉरी दोस्तों आपको दिख नहीं रहा। देखिए दोस्तों ये है हमारा E1 पैरामीटर। E1 पैरामीटर में दोस्तों एक है दोस्तों। ये एक होता है हमारा कंप्रेसर का स्टेटस बताने के लिए, जैसे हमारा ऑन का है क्या है। अगर हम इसमें ज़ीरो कर देंगे दोस्तों ये सिर्फ रिले का स्टेटस बताएगा कि हमारी जो रिले है वो ऑन है नहीं है। ये जो एलईडी जलेगी वो कंप्रेसर वाली है, कंप्रेसर पे है ये दोस्तों, ये सेकंड वाली। दोस्तों हम इसको एक ही रखेंगे, इसको नहीं छेड़ते हम, क्योंकि इसका हमारा दरअसल यूज़ होता नहीं है, इसमें ऐसा कुछ है नहीं। तो बारी आती है दोस्तों E2 में दोस्तों दो है दोस्तों। ये है, ये डिफ्रोस्ट का है कि हमें किस ये टाइप ऑफ डिफ्रोस्ट है, क्या हमें कौन सा डिफ्रोस्ट करना है दोस्तों। ये हम अगर इसको एयर ड्रायर में या कंप्रेसर में यूज़ करते हैं तो इसको हम दोस्तों रखेंगे 2 नंबर पे। इसको अगर हम इसको एयर ड्रायर में यूज़ करेंगे तो इसको हम 2 नंबर पे ही रखेंगे दोस्तों। अब बारी आती है आगे FS दोस्तों। 0 है, ये 0 और 1 बस 2 वैल्यू आती है दोस्तों। ये जो 0 है, सॉरी दोस्तों ये बंद हो गया था दरअसल, मैं इसको दोबारा से आपको लगाता हूँ दोस्तों। ये 0 है, ये फैक्ट्री सेटिंग है इसकी, कि जो हमारी फैक्ट्री सेटिंग है जो इसमें हमने प्रोग्रामिंग किया उसको रीसेट करने के लिए। अगर मैं एक करके सेट कर दूंगा दोस्तों, यहाँ अभी तक मैंने जो भी इसमें पैरामीटर डाले हैं वो सब जो कंपनी से आते हैं वही सेटिंग हो जाएगी। मैं इसको नहीं छेड़ता, इसको मैं 0 रहने देता हूँ दोस्तों। अब बारी आती है लास्ट हमारा दोस्तों EP। ये दोस्तों एग्जिट पैरामीटर है। जैसे ही मैं इसको सेट पे क्लिक करूँगा तो मैं यहाँ से बाहर आ जाऊँगा। ये देखिए दोस्तों हम बाहर आ चुके हैं। अब दोस्तों आप सोच रहे होंगे कि एलईडी क्यों जल रही है अब भी। दोस्तों ये देखिए 27 डिग्री टेम्परेचर इस टाइम एक्चुअल है और मेरा 0 है। जैसे ही मैं इसको 27 से ऊपर ले जाऊँगा ना, देखिए 30, ये बंद हो गई दोस्तों। इसकी पूरा पैरामीटर मैंने आपको दिखा दिया। अगर आपको कोई भी सवाल है इसी से संबंधित तो मुझे कमेंट कीजिए, मैं उसका जवाब आपको दूंगा, बताऊंगा दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल सके। तो जय हिंद दोस्तों।